हेलो फ्रेंड्स, संताली कुकिंग चैनल को आपे जो को सगुन दाराम और तेही बो बनावा तंदूरी चिकेन। तबे देला बो नेला मांग चिकेन अरुब साफाया बो और ओना तायम नोंका नोआ लेग पीस बो गेदा ताकि इसिनोआ और मसला हूँ बोलोना। तो नितो मेरिनेट आबो चिकेन। तो नितो दही एम किया हाफ कप और सासांग पाउडर मरीच पाउडर बुलुंग आदा रसुन पेस्ट 1 चामच मेसायाबो और ना मेरिनेट खाते आधा घंटा बो दोहोया और माड़ा रे नोआ चिकेन ही मेरिनेट लिया। तो नोआ नितो बो बनावा और तंदूरी चिकेन रे दो माने लेग पीस के दरकारोआ। तो नोआ बो बनावा नितो नोंका पैन बो गरमा और सुनुम दुलाबो। सुनुम कटी जस्ती लगावा सुनुम बखान बटर और घी ते हूँ बो बनाव दाड़ेया नोआ। तो नोंका एमाबो और नोआ मीडियम फ्लेम ते इसिनाबो। तो मिद पास्टा बो इसिना माड़ा और 10 मिनट तायम उल्टावाबो। नोआ पास्टा हूँ 10 मिनट लगा। तो बनार पास्टा 20 मिनट ते हुआ। नोआ पूरा इसिनेना और नितो जुल बो बोंदा और बट्टी रे बो ओडोका। और मेटा आंग्रा बो गरम नौका और नोआ गरम तायम नोआ रेना धुंगिया बो ओडोका। जहाँ लेका नोडे कटी धरा सुनुम एमेया और ओना सुनुम ते धुंगिया ओडोका के तहेना और नोआ चिकेन रे बो दोहोआ। इना खान दो नोआ पूरा फ्लेवर तंदूरी चिकेन हजुआ। तो नौका 2 मिनट बो दोहोया और नितो 2 मिनट हुई ना और नितो प्लेट रे बो सार्वा। नोआ बनाव अड़ी सिंपल गया। तो नौका पे होड़ारे बनाव पे और इना वीडियो जदि पे कुसिया तो लाइक शेयर कमेंट पे। मा तबे जोहार गे, ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱟᱵᱚ नेक्स्ट वीडियो रे।